Hello you all, welcome or welcome back to my channel. First of all, thank you so much for clicking on this video. I am Sonal and I make videos related to beauty. So if that is something which interests you, please take a moment to subscribe to my channel. Also, today I'm going to be reviewing the new Sugar Cosmetics Ace of Face Foundation Stick. This is how the packaging looks like, the classic sugar packaging, and this is how the product looks like. I really wanted to get my hands on this product since so long, and finally I got it, and I thought why not to review it for you guys, so that if you are someone who wants to get this baby right here, then you can get your hands on this after like knowing in detail about this product. This is how the packaging of the product looks like. It is a matte black packaging. Also, everything, the name of the product and the shade number is everything mentioned on this product itself. I'm gonna be also showing you that यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि सब कुछ mentioned है. My shade is 05 mocha and I'm gonna be testing this. As you can see, this is I'm gonna be showing you कि कितना इसका quantity है product का. मैंने ये एक बार बस स्क्वॉच किया था तो ये थोड़ा सा डर्टी हो गया बिकॉज इट्स अ क्रीमी प्रोडक्ट. इफ यू कीप इट इन लाइक वॉर्म टेम्परेचर इट टेंड्स टू लाइक मेल्ट अ लिटिल बिट. सो दिस इज व्हाट द क्वांटिटी लुक्स लाइक. बेसिकली 12 ग्राम का प्रोडक्ट है. यूजुअली मैंने देखा है ब्रांड्स आपको देते हैं 8 ग्राम या फिर 10 ग्राम्स, बट द ब्रांड इज क्वाइट थॉटफुल. दे आर गिविंग यू 12 ग्राम्स ऑफ प्रोडक्ट फॉर 999 रुपीज. ऑल्सो आई so a very interesting thing which is that this product comes with a brush which is so cool to have. Like you can just blend your foundation on the go. मैंने ये ब्रश एक बार ट्राई किया है, वो मुझे थोड़ा सा ज्यादा स्टिफ लगा. क्वालिटी ऑफ द ब्रश इज गुड, इट्स नॉट द बेस्ट ऑब्वियसली बट इट्स गुड, यू कैन यूज इट. मुझे एक और प्रॉब्लम जो होती है हमेशा इसको बंद करने में, इसके ब्रिस्टल्स इस तरह से अटक जाते हैं हमेशा, तो ये एक चीज है कि मुझे थोड़ा टाइम लग जाता है इसको बंद करने में. ओके, सो वी गोना बी रीडिंग द क्लेम्स. व्हाट आर द क्लेम्स दैट द ब्रांड इटसेल्फ सेज अबाउट दिस प्रोडक्ट. ओके, सो आई एम गोना बी रीडिंग द क्लेम्स एंड आई हैव द ऑथेंटिक शुगर साइट ओपन. सो दे से दैट अ लिटिल गोज लॉन्ग वे विद दिस फाउंडेशन थैंक्स टू इट unusual high pigment full coverage waterproof formula offers a total matte finish that lasts up to 12 hours. Weightless when applied, the handy inbuilt brush makes it super easy to blend the product or touch up spots. Enhanced with moisturizing ingredients and the multi-purpose stick can be utilized as medium to full coverage foundation or concealer. This is a product which is dermatologically tested and is approved as 100% safe for your skin. So this is what are the claims of the brand. We'll test the product. I'll try to do a wear test and we'll see how it looks. So I'm going to be first opening the product and swatching it on my face. I just ordered it. मुझे जो शेड लगा कि होगा वो मैंने ऑर्डर कर लिया. एंड बस वेट दैट लाइक डॉटेड ऑन माय फेस. सो माय स्किन इज अ लिटिल ऑयली. आई एम नॉट गोइंग टू यूज एनी प्राइमर बिकॉज प्राइमर विल ऑब्वियसली गेट समथिंग लाइक चेंज इन रिजल्ट. And I want to test this foundation on its own. मैं इसे try करूंगी blend करने के लिए इसी brush से. Let's see. It's a little too yellow, obviously as you can see. But if oxidization अगर होता है इस foundation में तो I think ये match कर जाएगा. अगर नहीं फिर भी करता है तो maybe I'll have to use a concealer underneath my eyes to like balance out the even the yellow tones. It's a little too yellow actually, but ठीक है. अभी तक ब्लेंडिंग की बात करूँ तो ये अच्छे से ब्लेंड तो हो रहा है, बट आई डोंट लाइक दिस ब्रश विच इट हैज. मतलब ये थोड़ा ज्यादा ही स्टिफ ब्रश है और मुझे थोड़ा इजी नहीं लग रहा है इसे ब्लेंड करना. ठीक है, मतलब खराब फिनिश नहीं देगा. ऑब्वियसली यू कैन यूज इट इफ यू आर लाइक ऑन द गो और समथिंग, और इफ यू आर ट्रैवलिंग और डूइंग योर मेकअप समवेयर इन योर कार और मे बी समवेयर वेयर यू कैन नॉट सर्च फॉर योर ब्रश, तो यू कैन यूज दिस. Okay, I'm gonna be trying to blend
इट इवनली विद माई ब्रश, क्योंकि मुझे इसे थोड़ा सा हार्ड पड़ रहा है ब्लेंड करना. एज यू कैन सी ये मेरे फेस से बहुत ज़्यादा येलो है. अगर ये ऑक्सीडाइज हुआ थोड़ी देर बाद में भी अगर सेट हो गया मेरे फेस में तो हो सकता है ये शायद मेरे स्किन टोन का हो जाए. लेट्स सी. I'm gonna be just running my brush on top of this in some patting sort of motion. It is a full coverage foundation. Like one swipe mein I can see nice coverage. It has covered my blemishes for sure. क्योंकि मेरे पास यहाँ पे forehead पे बहुत सारे ये थे, दाग धब्बे थे, but वो अभी छुप गए हैं. यहाँ पर भी आप देख सकते हैं even look दिख रहा है हमें. बात करूं मैं इसकी फिनिश की, बहुत ज्यादा मैट नहीं है. एज यू कैन सी इट इज गिविंग मी नाइस शीन ग्लो व्हिच आई लव फॉर फाउंडेशंस. आई लव इन फाउंडेशन हैव दिस इनर विद इन नेचुरल पी वाला ग्लो व्हिच इज गिविंग मी नाइस शीन ग्लो. एज यू कैन सी अभी मेरे को लग रहा है थोड़ा सा इसका कलर शायद चेंज हुआ है, थोड़ा बहुत ऑक्सीडाइज हो रहा है शायद. आई थिंक दिस विल ऑक्सीडाइज अ लिटिल बिट मोर क्योंकि मुझे सब फील हो रहा है. जस्ट डोंट नो, आई जस्ट हैव अ फीलिंग कि ये शायद ऑक्सीडाइज हो जाए और मेरे कलर का एकदम इक्वल दिखे. ओके, सो वी गोना बी ऑल्सो, आई ऑल्सो हैव दिस पैलेट फ्रॉम शुगर कॉस्मेटिक्स. दिस इज माई एब्सोल्यूट फेवरेट पैलेट. इफ यू आर फॉलोइंग मी ऑन माई इंस्टाग्राम देन यू नो हाउ मच आई लव यूजिंग दिस पैलेट. दिस पैलेट इज समथिंग फॉर 799 rupees एंड यू गेट blusher, highlighter and the bronzer or contour shade with it, and the blusher is just absolute favorite. Matlab Sugar Cosmetics ke aap blusher 299 rupees mein bhi aate hain, mini blushers. So if you really want to like just first try the product and then you want to buy this thing, you can also do that. So mujhe bahut pasand hai ye bhi. So I'm gonna be just doing my makeup with that. I think I'll do the rest of my face off camera and I'll be back. Hello you all, I'm back and I did my whole face with makeup. I just applied a little bit of lipstick, did my brows, eyeliner and the blush, nothing except that. Actually I even used a little bit of bronzer, so nothing except that. मैंने सेट नहीं किया है इसको, कुछ नहीं टच किया है, कंसीलर नहीं यूज किया, सेट नहीं किया, कुछ नहीं, जो है वैसा ही है. बिकॉज आई रियली वॉन्ट टू टेस्ट दिस फाउंडेशन कि कितना ज़्यादा अच्छा लास्ट करता है, कितना ज़्यादा मैट रहता है, क्योंकि उसमें क्लेम्स में लिखा है कि इट विल लास्ट अप टू 12 hours. बट आई थिंक अगर ये 3 hours या 4 hours भी लास्ट करता है मेरे फेस पर देन इट विल बी जस्ट अमेजिंग फॉर मी. सो लेट्स जस्ट टेस्ट इट एंड आई लेट यू नो. फिलहाल मुझे इसका टेक्सचर बहुत ही वेटलेस लग रहा है, मैट फिनिशिंग दे रहा है, इट्स लुकिंग नाइस ऑन माई स्किन, इट्स गिविंग मी नाइस शीन विद इन नेचुरल ग्लो which I absolutely love about the foundations. Apart from that, I am liking the finish and everything. अभी तक सब कुछ बेटर दिख रहा है. मेरे को लगता है ये ऑक्सीडाइज हुआ है क्योंकि अब काफ़ी ज़्यादा मेरे कलर से मैच कर रहा है. बट मैंने जब फर्स्ट स्वाइप किया था फेस पर तो ये बहुत ज़्यादा येलो था, तो थोड़ा ऑक्सीडाइज होता है, तो आप उस हिसाब से अपना शेड चूज करिएगा. I am kind of liking the product. I'm liking the finish and everything. But we'll see कितना ज़्यादा last करता है. Okay, so right now the timing is 4:55 and we are going to just try to wear it for at least 4 hours. मतलब 9 तक मैं कोशिश करूँगी कि मैं आप लोगों को अपडेट देती रहूँ कि ये कैसा लुकिंग दे रहा है मेरे फेस पर. एंड या आई एम लविंग इट. सो या आई विल बी चेकिंग बैक इन लाइक 1 or 2 hours. Okay guys, so right now the timing is 5:42 and this is how my makeup looks. It is, I'm quite liking the finish. As you can see, बहुत ही ज़्यादा easily oxidized हुआ है थोड़ा, and मेरी skin से match कर रहा है अभी. पहले ही बहुत ज़्यादा yellow था, but अभी it is looking nice. I am loving the finish right now. मेरे को लग रहा है कि अभी ये मेरे skin में natural oils के साथ में बहुत अच्छी तरह से mix हो गया है और foundation मेरे face पर set हो गया है. It's been, I guess, 1 hour at least, and अभी हो रहा है time 5:42 and कुछ ऐसा दिख रहा है मेरा face. It's not looking oily. मैंने इसको set नहीं किया है, कोई भी powder नहीं use किया है मैंने, तो looking with that point of view it is looking nice. And मुझे थोड़ी बहुत सी मतलब creasing थोड़ी बहुत यहाँ पे हुई है. That is actually a thing with any foundation I use. जब तक मैं उसको सेट नहीं करती हूँ, क्रीजेस को अपने सेट नहीं करती हूँ, तब तक वो क्रीज होता ही है. मैं आप लोगों को काफी सारी चीजें नहीं बताई कि ये जो फाउंडेशन मैंने यूज किया है उसमें आपको अवेलेबल है 22 shades, तो आप इजीली चूज कर सकते हैं. आई थिंक फेयर टोन के लिए ज्यादा शेड्स नहीं है, बट डार्क टोन के लिए यू हैव शेड, सो यू कैन चूज. सो इवन अगर आपका स्किन मुझसे थोड़ा ज्यादा डार्क है तो आपको शेड अपना मिल जाएगा.
और साथ ही साथ इसकी ब्लेंडेबिलिटी बहुत अच्छी थी। मैंने जब इसको अप्लाई किया था तो ये बहुत इजीली ब्लेंड हो रहा था। वो ब्रश आपको फुल कवरेज भी देगा क्योंकि वो स्टिफ है। अगर आपका ब्रश थोड़ा और फ्लिमजी होगा, थोड़ा और स्टिफ कम होगा, तो आपको थोड़ा कम कवरेज मिलेगा। स्टिफ ब्रश अगर आप यूज करेंगे तो ऑब्वियसली आपका कवरेज ज्यादा अच्छा होगा, ज्यादा फुल कवरेज दिखेगा। तो मुझे काफी अच्छा लगा। ब्लेंडिंग वाइज भी फाउंडेशन बड़ा ही क्रीमी टेक्सचर था, जब मैंने स्वाइप किया था तो बड़ा ही क्रीमी था। तो दैट इज ऑल्सो वन थिंग आई वुड लाइक टू टेल। राइट नाउ आई एम लविंग द फाउंडेशन, आई एम लविंग द फिनिश, हाउ इट इज लुकिंग ऑन माई स्किन एंड एवरीथिंग। इट इज नाइस। 7 as you can see. अभी हो रहा है 7:07, इट्स बीन अराउंड 2 to 3 hours, आई गेस, आई डोंट रिमेम्बर, बट 2 to 3 hours हो चुके हैं मुझे ये फाउंडेशन को वेयर किए हुए। इट हैज स्टार्टेड टू लाइक क्रीज अ लिटल मोर राइट हियर, यहाँ पर थोड़ा बहुत मूव हो रहा है मेरा फाउंडेशन अभी, यहाँ पर भी, बट मगर मैंने इसे सेट किया होता तो शायद ये मूव नहीं होता। वेर एज यहाँ पर और यहाँ पर थोड़ा थोड़ा क्रीजिंग हो रही है, बट आई थिंक ओवरऑल इट इज अ गुड फाउंडेशन। इट विल give you a nice feeling, like nice natural fresh feeling up till at least 3 hours, and I'll test it for a little more. I'll try to keep it till 9 and we'll see kitna zyada acha ye last karta hai, kitna zyada ye acha finish deta hai tab tak, and yeah, I'll check back in an hour. Hello you all, currently the timing is 9:09 PM and this is how oily my face looks. मेरा skin type oily है तो मुझे ये expected था कि ये कुछ इस तरह से दिखेगा। मेरे जो T zone है वो बहुत ज्यादा greasy and oily हो गया है। My foundation has started to move from here. अगर मैंने इसको set किया होता powder से तो शायद ऐसा नहीं होता। अगर मैं अभी भी इसको set करूँ तो ये थोड़ा better हो जाएगा। Obviously it will start to look again fresh, but it will not have that first time wala feel. Obviously the finishing will differ a little bit from pehla finish, and I am quite liking the foundation. It is staying in place up till 3 hours, you can say. 3 hours tak there was like a nice finish going on. उसके बाद आपको एक बार टच अप करना पड़ेगा। अगर आप इसको ज्यादा टाइम तक पहनना चाहते हैं, यू कैन वेयर इट फॉर योर फंक्शंस, इवेंट्स, समवेयर, बेसिकली जहां पर आपको फुल कवरेज की जरूरत हो फाउंडेशन की, वहां पर आप इसको पहन सकते हैं। एंड इट्स नाइस, इट्स ओवरऑल नाइस फाउंडेशन। मेरा स्किन टाइप ऑयली है, मैंने प्राइमर नहीं यूज किया, मैंने पाउडर से सेट नहीं किया, इस वजह से ये कुछ ज्यादा ऑयली हो गया है फिलहाल। एंड Yeah guys, that is basically it for the video. If you like the video, please make sure to like it. Also subscribe to my channel for more such videos, and I'll be back with more videos. Bye.